क्या आप भी टैग वीडियोस क्रिएट करते हो बट आपको आपकी वीडियो के हिसाब से साउंड इफेक्ट नहीं मिलते? सो इस वीडियो में सारे साउंड इफेक्ट बताऊंगी एंड उनको आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं वो भी बताऊंगी। आगे की वीडियो में सारे साउंड इफेक्ट प्ले होंगे उनके नेम के साथ, बस वीडियो को एंड तक वॉच करें। ये थे हमारे सारे साउंड इफेक्ट एंड इनको डाउनलोड करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन पर जाइए एंड लिंक पर क्लिक कीजिए एंड एक और वीडियो आएगी उसके भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है एंड यहाँ पर आपको सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं।